नमस्कार दोस्तों, अगर किसी भी भाई या बहन को चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो या किसी का भी गला खराब हो, पुराना जुखाम हो या किसी को पुरानी से पुरानी कब्ज हो, पेट में गैस बनती हो या किसी का लीवर खराब हो, तो उनके लिए आज हम एक ऐसा उपचार बताएंगे जिसे आप अपनी आसानी से घर पर कर सकते हैं। दोस्तों, ये देख सकते हैं एक अमरूद है हमारे पास, जो ना तो कच्चा है और ना ही पका हुआ है। अब इस अमरूद को हमें करना क्या है, इसको भून लेना है इस तरह अंगारों के ऊपर। यह हमने अमरूद अंगारों के ऊपर डाल दिया है और इस अमरूद को पकने में लगभग 3 से 4 मिनट लग जाएंगे। पूरे अच्छे तरीके से इसको भूनना है, हिलाते रहना है, चारों तरफ से अच्छे से भून जाए। दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त परिणाम हमारे सामने आए हैं। जिनको पुरानी खांसी है, गला खराब रहता है, पुराना जुखाम रहकर पक चुका हो या किसी को पुरानी से पुरानी कब्ज हो और जिनको पेट में गैस ज़्यादा बनती हो, डाइजेस्टिव सिस्टम जिनका खराब रहता हो या किसी को पेट में ऐंठन होती हो, पेट यानी ऐंठन से महसूस होती हो, तो उनमें इसका बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है। दोस्तों, इसको हम भून रहे हैं, देख सकते हैं इनकी जो परत है अमरूद की वो काली पड़ने लगी है, सुनहरी होने लगी है और इसमें खुशबू भी आने हमें लगी है। इसको भून लेना है अच्छे तरीके से और ये अमरूद भूनकर बिल्कुल नरम हो जाएगा। इस प्रयोग को आप अपने घर पर भी कर सकते हैं, बहुत ही सरल है और सस्ता भी है। ध्यान रहे, अमरूद हमें ना तो पका हुआ लेना है, आप कच्चा अमरूद इसके अंदर ले सकते हैं। अमरूद हमारे लिए स्वास्थ्य के लिए वैसे तो बहुत ज़्यादा गुणकारी है, लेकिन अगर आप उसको भूनकर खाते हो तो और भी ज़्यादा लाभकारी अमरूद हो जाता है। ये देखिए, अंगारों के ऊपर हमें इसे आसानी हो रही है भूनने में। इसको भून लेते हैं चारों तरफ से घुमा घुमा कर। खुशबू इसके अंदर बहुत अच्छी आ रही है। बहुत ही कारगर उपाय हमने पहले इसका प्रयोग किया है और बाद में हम इसको आपको बता रहे हैं। ये देखिए, चाकू की सहायता से हमने इसे बाहर निकाल लिया है, जो बिल्कुल भून चुका है, नरम हो चुका है। अब इसको काट लेते हैं। ये देखिए कितना गर्म है अंदर से, बहुत अच्छी खुशबू भी इसके अंदर आ रही है। अब दोस्तों, इसको काटने के बाद करना क्या है, हमें इसके अंदर थोड़ा सा स्वाद अनुसार इसमें काला नमक हमें इसमें मिलाना है। साथ में हम इसमें काली मिर्च भी मिला सकते हैं। काली मिर्च और काले नमक को दोनों को साथ में मिला सकते हैं। जिनको पुरानी ज़्यादा खांसी हो वो काली नमक मिर्च भी साथ में मिला लें। हमने इसमें काला नमक मिलाया है, इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ गया। अब इनको करना क्या है, गरम गरम ये अमरूद को खा लेना है और इसके खाने के 1 घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है, पानी भी नहीं पीना है। तो दोस्तों, आप देखेंगे पहले ही उपयोग में आपको ज़बरदस्त रिजल्ट आपको मिलेंगे। दोस्तों, उपयोग कीजिए और स्वस्थ रहिए। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।